أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد میں محمد شاہد آج کے جلسے کا نادم جلسہ آپ تمام کا AHES کی جانب سے خیر مقدم کرتا ہوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اب میں قرآن مجید کی تلاوت سے جلسے کا آغاز کروں گا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاء والله لا يهدي القوم الظالمين أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم صدق الله العظيم اب میں آپ کے سامنے مختصر طور پر AHES یعنی
ابو ہریرہ ایجوکیشنل سوسائٹی کا تعارف دینا چاہوں گا۔ اے ایچ ای ایس ایک دعوتی و اصلاحی ادارہ ہے جو 2004 سے دعوتی و اصلاحی کام انجام دے رہا ہے، جس کا اہم مقصد غیر مسلمانوں کو اسلام کی دعوت دینا اور جو غلط فہمیاں اسلام کے متعلق ہے انہیں دور کرنا۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ مسلمان بھائی جو دینی تعلیمات سے دور ہوتے جا رہے ہیں ان تک دینی تعلیم کو پہنچانا، اور اس کے علاوہ الحمدللہ اے ایچ ای ایس نے بیت المال کا قیام کیا، جس کے ذریعے سے غریب لڑکیوں کی شادی میں مدد کی جاتی ہے اور غریب اسٹوڈنٹس کی فیس ادا کی جاتی ہے، اور لوگوں کو سود کی لعنت سے بچانے کے لیے بلا سودی قرض کا کام بھی انجام دیا جاتا ہے۔ اب تمام سے گزارش کرتا ہوں جس طرح بھی ممکن ہو اس اچھے کام میں ہمارا تعاون کرے۔ الحمدللہ اس کے علاوہ اے ایچ ای ایس نے کئی میڈیکل کیمپس منعقد کیے جس سے کئی غربا میں مفت دوائیں تقسیم کی گئی، اور مفت آئی کیمپ بھی منعقد کیے گئے جس کے ذریعے سے 30 تا 40 لوگوں کا مفت آپریشن کیا گیا، اور اس کے علاوہ حجامہ کیمپ بھی منعقد کیے گئے۔ الحمدللہ اے ایچ ای ایس کی جانب سے جن جادو نظر بد کا قرآن و حدیث کی روشنی میں علاج کا انتظام بھی ہے، جس کو 15 سالہ تجربہ کار ماہر معالج جناب شکیل احمد صاحب صدر اے ایچ ای ایس کی نگرانی میں انجام دیا جاتا ہے۔ الحمدللہ اے ایچ ای ایس پچھلے 8 سال سے لگاتار ہر سال کامیاب سمر کیمپ منعقد کرتے آ رہی ہے، جس میں بچوں کو بنیادی ارکان توحید، رسالت، نماز، قرآن، طہارت وغیرہ وغیرہ کی بنیادی تعلیم دی جاتی ہے، اور اسی سمر کیمپ میں فری کمپیوٹر کورسز جس میں ہارڈ ویئر کمپیوٹر، ایم ایس آفس، نیٹورکنگ کی بنیادی تعلیم دی جاتی ہے، اور کورس مکمل ہونے پر سرٹیفکیٹس بھی دیے جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ مسجد رحیم خان میں جمعہ کے خطبات اور ہفتہ واری درس منعقد کیا جاتا ہے، اور پروگرام کی ویڈیو ریکارڈنگ بھی کی جاتی ہے، جس کے ڈی وی ڈیز بنانے کے علاوہ یوٹیوب پر اپلوڈ کیا جاتا ہے۔ آپ جناب شکیل احمد صاحب کے بیانات abuhuraiares.com ٹائپ کر کے حاصل کر سکتے ہیں، اور یہ سارے کام اللہ ہی کی مدد سے انجام دیے جاتے ہیں۔ تمام تعریفیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ہے جس نے ہمیں یہ کام کرنے کی توفیق عطا فرمائی۔ یہ تھا مختصر سا تعارف ابو ہریرہ ایجوکیشنل سوسائٹی کا۔ ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہمارے یہ چھوٹے چھوٹے کوششوں کو قبول فرمائے، آمین۔ اب میں آج کے مقرر جناب عبد الرحمن فاروقی صاحب امیر جمعیت اہل حدیث حیدرآباد و سکندرآباد کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ آئے اور اپنی تقریر کا آغاز کرے، جس کا عنوان اسلام کیا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهدیه اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا ہادی له، اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، اشهد ان محمدا عبده ورسوله، اما بعد،
فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها كل محدثة بدعة كل بدعة ضلالة كل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الدين عند الله الإسلام ساری تعریف و توصیف و حمد و ثنا اللہ تعالیٰ کے لیے سزاوار ہے جو بلا شرکت غیرے ساری کائنات کا موجود مدبر مالک آخا شہنشاہ حاکم حقیقی اور رب اور معبود برحق ہے. اسی نے ہم کو پیدا فرمایا اور ایک بہترین مخلوق ہونے کا شرف بخشا اور اپنی پیدا کردہ وسیع و عریض زمین کی خلافت کا تاج ہمارے سروں پر رکھا. خلافت ارضی کے فرائض کو بحسن و خوبی انجام دینے کے لیے ہم کو بہترین صلاحیتوں سے مالا مال فرمایا. دل دیا، دماغ دیا، فہم دیا، شعور دیا، نیک اور بد میں تمیز کرنے کا وصف نصیب فرمایا اور ہماری پرورش اور پرداخت کے سلسلے میں ساری کائنات کو ہمارے لیے مسخر فرمایا، ہم کو آزادی دیا، اختیارات دیا اور ہماری کامل ہدایت، رہنمائی، رہبری اور مقصد زندگی سے آگاہ کرنے کے لیے وہی وہ رسالت کا نظام ہدایت مقرر فرمایا. بے شمار سلامتیاں، بے شمار رحمتیں، بے شمار برکتیں نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، جن کے ذریعے سے ساری عالم انسانیت کو قیامت تک کے لیے ایک نہایت درجہ کامل ترین اور پاکیزہ ترین ضابطۂ حیات، طریق زندگی بشکل اسلام نصیب فرمایا. عزیز الخضر علی جناب شکیل صاحب حفظہ اللہ، وہ عزیزان محترم، وہ قابل صدقدر نوجوانوں، وہ عزیز بچوں، وہ واجب التعظیم ماؤں بہنوں، جیسا کہ آپ باخبر ہیں اور ابھی آپ نے سماعت فرمایا کہ میری گفتگو کا عنوان ہے اسلام کیا ہے، اسی مناسبت سے ایک مختصر سی قرآن مجید کی ایک آیت بھی میں نے تلاوت کیا ہے. انشاءاللہ اس موقع پر میں آپ کے سامنے یہ وضاحت کرنے کی کوشش کروں گا کہ حقیقت میں اسلام کیا ہے، لیکن میں یہ کہوں گا کہ میں اس بات کا مدعی نہیں ہوں یا اس بات کا دعویٰ نہیں کر رہا ہوں کہ میں تھارولی اسلام کو سمجھ گیا ہوں اور تھارو نالج آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، ایسا نہیں. اللہ تعالیٰ جتنی باتیں مجھے سمجھایا ہے، جتنا علم مجھے نصیب فرمایا ہے، وہ اللہ کے کرم کے سہارے آپ کے سامنے عرض کروں گا. اور میں یہ بھی نہیں کہتا کہ آپ تمام لوگ جو ہے اسلام سے ناواقف ہیں اور میں آپ کو بتلانے جا رہا ہوں، ایسا نہیں ہے. یہ اللہ کے دین کی باتیں ہیں، ان کو یاد کرنا اور یاد دلانا یہ ہماری زندگی کا نصب العین اور مشن ہے. لیکن اتنا ضرور عرض کروں گا کہ مسلمانوں کی بھاری اکثریت ایسی ہے کہ مسلمان ہونے کے سلسلے میں وہ مخلص ضرور ہیں، لیکن ان کو نہیں معلوم کہ اسلام کیا ہے، اسلام کے وسیع تقاضے کیا ہے. تو بہرحال اسی جو ہے انہی حقائق کے پیش نظر یہ جو ہے عنوان کا جو ہے منتخب کیا گیا تاکہ اس کے تعلق سے آپ کے سامنے کچھ عرض کیا جائے. میں اللہ تعالیٰ کے کرم کے سہارے آپ کے سامنے ایک حسن ترتیب سے، میری اپنی جو ہے ناقص دانش کے لحاظ سے جو حسن ترتیب ہے اس کے لحاظ سے کچھ عرض کروں گا. اب یہ اسلام کی ضرورت کیوں ہے، پہلے ایک سوال پیدا ہوتا، اسلام کیا ہے، ابھی آگے باتیں آئیں گی، لیکن یہ اسلام کی ضرورت کیوں ہے، پہلے یہ چیز اپن حقیقت میں سمجھنا. معلوم ہے آپ کو، لیکن ایک منطقی انداز سے بات کو رکھنے کے لیے ایسا اس انداز سے ہم کو سوچنا اور کہنا اور سمجھنا چاہیے. وہ یہ ہے کہ جس دنیا میں ہم آپ اور ہم رہ رہے ہیں، بس رہے ہیں، سانس لے رہے ہیں، زندگی گزار رہے ہیں، یہ ایگزامنیشن ہال ہے، آزمائش گاہ ہے، امتحان گاہ ہے، سیر گاہ، چرا گاہ، تفریح گاہ، عیش گاہ نہیں ہے. ہم ایک مقررہ مدت تک یہاں زندہ رہیں گے، موت آئیں گی
और मौत एक ऐसी हकीकत है जिसको मुस्लिम और गैर मुस्लिम कोई भी इनकार नहीं कर सकता, क्योंकि मौत के वाक़यात हमारे सामने होते रहते हैं और कितनों ही के जनाजों में हम शरीक रहे हैं, नमाज जनाजा में शिरकत किए हैं, कितनों ही को कब्रस्तान पहुंचा दिए हैं, सुपुर्द खाक कर दिए हैं, दुआए मगफरत करके वापस लौटे हैं, एक हकीकत है, इसका कोई इनकार नहीं कर सकता। तो बहरहाल मैं अर्ज़ कर रहा था कि एक मुकर्रर मुद्दत तक यहाँ पर रहना है और अल्लाह ताला हमारी बंदगी को इस बहुत अंदाज से ताबीर फरमाया है। एक इसका भी एक बात तस्करा किए देता हूँ, ये भी बहुत लोगों के को वाकिफ बहुत लोग इससे वाकिफ नहीं है। वो ये देखिए, जो बंदगी का मकसद बहुत सी आयतों में बतलाया गया है, अगर मैं उस पर कहना शुरू करूँ तो उनवान बदल जाता, लेकिन एक बात का जिक्र ज़रूर करूँगा। अल्लाह ताला सूरह तौबा में एक जगह इरशाद फरमाता है, ان الله اشترى من المؤمنين انفسهم واموالهم بان لهم الجنه, बेशक अल्लाह ताला ने मोमिनीन की जानों को मालों को जन्नत के बदले खरीद लिया है। अजीजाने मोहतरम, आप और हम बिके हुए हैं जन्नत के बदले, ना जान आपकी आपकी है, ना माल आपका आपका है। और ये हकीकत को समझिए कि इस्लाम क्या है, बंदगी का मकसद क्या है, इस्लाम मुसलमान होने के नतीजे में क्या भारी जिम्मेदारियां आयत होती हैं और किस भारी जो है आजमाइशों से हम गुजर रहे हैं, वो पहले एहसास कीजिए, रियलाइज दिस पर्टिकुलर फैक्ट। तो वो ये है, अल्लाह ताला जो है हमको पैदा करा, अल्लाह ताला की अता की हुई जान है, जिस्म है, रूह है, दिल दिमाग सब उसी के दिए हुए हैं और माल भी अल्लाह ही दिया है। लेकिन अल्लाह की शान करीमी ये है, ये दोनों चीज़ों को हमको इनायत फरमा कर खरीद लिया। किसके बदले खरीद लिया? जन्नत के बदले। कायनात के अंदर सबसे बड़ी कीमत और बेहतरीन चीज़ कुछ है तो जन्नत है। लाजवाब नेमतें हैं, वहाँ पे हमेशा की जिंदगी है, इनामात और इकरामात है। तो खैर, वो कीमत अल्लाह ताला लगा दिया, लगा कर फिर यही जान और माल को अपने पास नहीं ले लिया, हमारे पास ही छोड़ दिया, हमारे हमको ही दे दिया। अब अल्लाह ताला ये देख रहा है, अजीजाने मोहतरम, काबिले सदकदर नौजवानों, कि अरे मेरे अहले ईमान बंदे अपनी जान को माल को जन्नत के बदले बेच देने के बाद, फरोख्त कर देने के बाद, ये माहिदा अल्लाह से कर लेने के बाद अपनी जान पर अपने माल पर मालिकाना और मुख्तराना इख्तियारात इस्तेमाल करते हैं या अमीन की हैसियत समझते हैं? आप ही सब, आपसे मैं सवाल करता हूँ, आप खुद फरमाइए, कितने लोग हैं जो अपनी जान पर माल पर अपने आप को अमीन समझ रहे हैं और कितने लोग हैं जो अपने अपनी जान पर अपने माल पर मालिकाना और मुख्तराना तौर पर इख्तियारात को इस्तेमाल कर रहे हैं? यहाँ तो कुछ नहीं कहा जा सकता। मैदान हशर में जब अल्लाह के सामने खड़े रहेंगे, तमाम पर्दे चाक कर दिए जाएंगे, चाक हो जाएंगे और उस वक्त मालूम होगा कौन ज़बरदस्त जो है खायन है, गद्दारी करने वाला है, किया गद्दारियाँ किया है, और कौन अमानत और दयानत से पेश आया है, कौन अपने आप को इस दुनिया में अमीन साबित किया है। यह भी एक जिंदगी का मकसद और इस्लाम क्या है। तो जनाब, हम जो है बिके हुए हैं और जो भी जान और माल हम पर इस वक्त हमको हासिल है वो अमानत है, उस पर हमारी हैसियत अमीन की है, मालिक और मुख्तार की नहीं है। अल्लाह ताला देख रहा है इन्हों अपनी जान को माल को कैसा इस्तेमाल करते। तो खैर, तो ये मैं आपसे ये अर्ज कर रहा था कि ये दुनिया आजमाइशगाह है, इम्तिहानगाह है, और इस तरीके से हम एक बहुत बड़ी आजमाइश से गुजर रहे हैं। अल्लाह ताला देख रहा है कितनी ये बंदे ईमान लाकर, मुझ पर ईमान लाकर अपनी जान को माल को जन्नत के बदले फरोख्त करने के बाद कितनी अमानत और दयानत का सबूत देते हैं या खयानत करते हैं। और जिसमें अमानत नहीं है उसमें ईमान नहीं है, जिसमें अहद की पाबंदी नहीं है उसके पास दीन नहीं है। इस्लाम ये है, देखिए के वसी बातें कर, वास्ट विजन जो है, वसी तसव्वुर इस्लाम का यह है, और आगे आप बढ़ते जाइए, बहुत सारे बातें इंशाल्लाह आपके सामने आएंगे। तो यह बात है। तो बहरहाल अल्लाह ताला हमारे लिए एक इस्लामी कानून नाजिल फरमाया, हिदायत का इंतजाम अल्लाह ताला शुरू ही से वही और रिसालत के जरिए से कर दिया, और अंबिया आए,
आके तमाम लोगों को यही खबर दिए कि देखो भाई ये दुनिया कोई मुस्तकिल ठिकाना नहीं है, कोई गेस्ट हाउस नहीं है, कोई जो है ऐशगाह नहीं है, बल्कि ये इम्तिहानगाह है। तुमको मरना है, मरने के बाद अल्लाह के हुजूर खड़े होना है और जवाबदेही करना है। तो तुम उसके और नबी के माने क्या है? खबर देने वाले। ये भी एक बात सुनिए साहब, इस्लाम से ही मुतालिक अहम बात रही है। खबर कई की खबर देते थे नबी? आखिरत की। अम्मा यतसाअलून अनिन नबईल अजीमिल लजी हुम फीही मुख्तलिफून। देखिए अल्लाह फरमाता इस कायनात के अंदर सबसे बड़ी खबर है तो क़ियामत की खबर है। अरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये लोग उस खबर के बारे में जो है बड़ी खबर के बारे में आपसे सवाल करते हैं जिसके बारे में इनके ख्याल मुख्तलिफ हैं। कौन सी बड़ी खबर? क़ियामत। आज हम मुख्तलिफ खबरों के सिलसिले में जो है उलझे हुए हैं। अरे मेरा बेटा प्रोफेशनल डिग्री ले लिया, मेरी बेटी की शादी हो गई, मेरे फलां भाई ये पोजीशन हासिल कर लिया, मैं ये हासिल कर लिया, मैं वो कर लिया, ये खबरें दुनिया की हैं फलां। अरे ये सब खबरें छोड़िए, सबसे बड़ी खबर आखिरत की खबर है। और कई जगह कुरान में अल्लाह ताला फरमाया है कि बहुत अहम खबर है, बड़ी खबर है। और इस आयत में भी यही है, उस अजीम खबर के बारे में आपसे सवाल करते हैं ये लोग जिसके बारे में इनके मुतखदात ख्यालात मुख्तलिफ हैं। तो अजीम खबर क्या है? या तो हमारी मौत है वो क़ियामत से पहले, या हमारी ज़िंदगी में क़ियामत आ जाएंगी और उसके बाद में तो फिर हमको क़ियामत के रोज़ भी अल्लाह के हुज़ूर खड़े होना और जवाबदेही करना है। तो अज़ीज़ाने मोहतरम, इसीलिए अल्लाह ताला एक क़ानून नाजिल फरमाया। उस क़ानून का नाम क्या है? इस्लाम। वो क्या है कानून? बशक्ल कुरान और हदीस की शक्ल में हमारे सामने है। तमाम अंबिया यही इस्लामी तालीमात को पेश करते रहे। आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुकम्मल तौर पर तमाम आलम इंसानियत के लिए, किसी खित्ते ज़मीन के लिए नहीं, तमाम आलम इंसानियत के लिए और तमाम दुनिया वालों के लिए क़ियामत तक के लिए एक ये कुरान मजीद जो है आप जो है पेश किए जो अल्लाह ताला ने आपको आप पर नाजिल फरमाया और अपने उसवे हसना के ज़रिए से जो है बतलाए कि इस्लाम क्या है। तो ये जो है असल में अल्लाह का नाजिल करदा क़ानून है। इस्लाम के माने ये कि अमन में आ जाना, सलामती में आ जाना और अल्लाह के सामने सरेंडर हो जाना, बिल्कुल कामिल सुपुर्दगी से पेश आना, अल्लाह को बिल्कुल सबमिट कर देना और अपने ज़र्फ को कुचल देना, अपने ख्वाहिशात को कुचल देना, यह है। और अच्छा, इस सिलसिले में मैं आपके सामने ये अर्ज़ करना चाहूँगा, एक हदीस भी समाप्त फरमाइए भाई, इस्लाम क्या है? देखिए अब सहाबा कराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन रौनक अफरोज़ थे, नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी रौनक अफरोज़ थे। ये मुस्लिम की हदीस है और इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह अपनी हदीस की किताब सही मुस्लिम का आगाज़ इस हदीस से किए हैं। इस हदीस को उम्मुल अहादीस कहते हैं और जो है हदीस जिब्रील अलैहिस्सलाम भी कहते हैं। और एक सहाबा कराम बैठे हुए हैं, रसूलुल्लाह सल्लम भी रौनक अफरोज़ हैं। एक शख्स आया, बहुत ही जवान साल, बहुत ही हैंडसम, काले बाल और वाइट ड्रेसिंग, और देखने से पता चल रहा है कि ज़रा भी उसके पर सफ़र की कोई थकन नहीं है और कोई सहाबा में से कोई उसको जानता नहीं है। अब जैसा आप बैठे हुए हैं, आके वो अपने घुटनों को, अब वो भी बैठ गया, अपने घुटनों को रसूलुल्लाह सल्लम के घुटनों से मिला दिया और रसूलुल्लाह सल्लम के पैरों पे रानों पे ऐसा अपने हाथ रख दिया, कोई घुटनों से ज़रा ऊपर ऐसा ऐसे हाथ रख दिया और रसूलुल्लाह सल्लम से सवाल किया कि भाई इस्लाम क्या है? व्हाट इज़ इस्लाम? देखिए इसको सुनिए, अल्फाज बहुत मुख्तसर हैं लेकिन मैं ज़रा आगे चल कर आपकी तवज्जो मबजूल करवाऊँगा कि इसमें क्या उसतें हैं, इस्लाम क्या है। तो रसूलुल्लाह सल्लम फरमाए, इस्लाम यह है कि तुम इस बात की गवाही दो कि अल्लाह के सिवा कोई और माबूद बरहक नहीं, कोई इला नहीं है और नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं, और नमाज कायम करो, ज़कात दो, रमज़ान के रोज़े रखो, इस्तेआत की सूरत में हज करो, ये इस्लाम है। तो गवाही दो, देखिए गवाही के अल्फाज को आप जहन में रखिए, इंशाअल्लाह ताला अल्लाह की मदद के सहारे में थोड़े तवक्कुफ़ के बाद में इस शहादत के तरफ के लफ्ज़ के तरफ मैं आपकी तवज्जो मब्दूल करवाऊँगा। तो इस बात की शहादत हो कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है और इबादत के लायक नहीं है, इला नहीं है, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रसूल हैं, नमाज कायम करो, ज़कात दो, रमज़ान के रोज़े रखो, इस्तेआत की सूरत में हज करो। तो आप, उसने कहा आपने सच कहा,
तो साहबा बहुत परेशान हो गए कि अरे अजीब व गरीब किस्म का आदमी है, सवाल कर रहा है और जवाब दिया जा रहा है तो कह रहा है, तस्दीक कर रहा है कि आपने सच कहा। तो फिर दूसरा सवाल करा कि ईमान क्या है, तो रसूलुल्लाह ने फरमाया ईमान यह है कि तुम अल्लाह पर ईमान लाओ और हमारे आखिरत पर ईमान लाओ यानी क़ियामत पर ईमान लाओ और हमारे फरिश्तों पर ईमान लाओ, अल्लाह की नाजिल करदा किताबों पर ईमान लाओ और जो है हमारे तमाम जो है अम्बिया पर ईमान लाओ, तकदीर के खैर और शर पर। ये ईमान के 6 अरकान हैं, इसमें भी बड़ी उसतें हैं। आप ऐसा मत समझिए अल्लाह पर ईमान, आखिरत पर ईमान, अल्लाह के फरिश्तों पर ईमान, अल्लाह के नाजिल करदा किताबों पर ईमान, तमाम अम्बिया पर ईमान और तकदीर के खैर, इसकी इसके बारे में भी इंशाल्लाह थोड़े तवक्कुफ से मैं कुछ वजाहत करूँगा। तो उसने कहा नहीं आपने सच कहा। तो फिर तीसरा सवाल करा उन्हें कि एहसान क्या है, तो रसूलुल्लाह सल्लम ने फरमाया एहसान यह है कि तुम अल्लाह की, देखिए इसको भी बहुत गौर से सुनिए, इसमें हमारे लिए एक मैसेज है कि वाह व्हाट इज एक्चुअली इस्लाम, इज जो है इस्लाम हकीकत में क्या है। तो रसूलुल्लाह सल्लम ने फरमाया इस्लाम एहसान यह है कि तुम अल्लाह की इबादत इस तरह से करो कि अल्लाह तुमको जो है देख रहा है। अगर ये नहीं है तो ये तो ज़रूर है कि नहीं तुम अल्लाह को देख रहे हो, अगर ये नहीं है तो अल्लाह तो हमको देख रहा है, अल्लाह बसीर है और हमारे सीने के वसाविस को तक जानता है, इन्नहु अलीमुम बिज़ाति सुदूर, अल्लाह हमारे सीनों के वसाविस को तक जानता है। तो बहरहाल जो है ये हमारा हमेशा से जो है शदीद एहसास रहना, यकीन रहना, पुख्ता यकीन रहना कि हर वक्त हमारे पर अल्लाह की निगरानी है, इन अल्लाह काना अलैकुम रकीबा, बेशक अल्लाह ताला की निगरानी हर एक पर जो है कायम है और अल्लाह ताला हर एक को खूब देख रहा है। एक तरबियत के तौर पे एक आयत भी तिलावत किए देता हूँ, अल्लाह सूरह ख़ाफ़ में फरमाता है मा यल्फिज़ु मिन क़ौलिन इल्ला लदैहि रक़ीबुन अतीद, कोई लफ्ज़ ऐसा नहीं है जो हमारी ज़बान से निकलता हो और उसको रिकॉर्ड करने फरिश्ते तैयार ना हो। किरामन कातिबीन हर एक के साथ दो दो है, अब हम जितने लोग यहाँ पर मौजूद हैं उसके दुगनी तादाद फरिश्तों की यहाँ पर है और कुरान हदीस की बात हो रही है तो हो सकता है हुक्म से कुछ फरिश्ते आके बैठ गए होंगे, वो भी सुन रहे होंगे क्योंकि फरिश्ते गर्दिश करते रहते हैं, जहाँ कुरान हदीस का जिक्र होता है अरे यहाँ अल्लाह का जिक्र हो रहा है, यहाँ अल्लाह की बातें बताई जा रही हैं, आके जो है बैठ जाते, वो कितने हम नहीं कर सकते। मगर इतना तो ज़रूर है हमारी जितनी तादाद है उसकी दुगनी तादाद तो है यहाँ फरिश्तों की। तो एक एक चीज़ हमारी रिकॉर्ड हो रही है, एवरी थिंग इज बींग रिकॉर्डेड ऑन द डे ऑफ जजमेंट, एवरी थिंग जो है अवर जो है लाइफ हिस्ट्री विल बी प्रेजेंटेड बिफोर अस, हमारी तमाम तारीखी जिंदगी का तमाम कारनामा हमारे सामने रख दिया जाएगा और मुजरिमीन परेशान हो जाएंगे, हाय ये कैसी किताब है, इसके अंदर हर छोटी बात का जिक्र है, हर बड़ी बात का जिक्र है, ये कैसी किताब है, परेशान हो जाएंगे। तो बहरहाल अजीज़ान मोहतरम इस तरह से ये एहसान है। उसके बाद में अभी भी हदीस का हिस्सा है लेकिन हमारे मौजू से मुतालिक नहीं है, उसका मैं जिक्र नहीं करता, वो शख्स चले गया। तो रसूलुल्लाह सल्लम हज़रत उमर से फरमाए, क्योंकि हज़रत उमर ही ये हदीस को रिवायत करते हैं, फरमाए तुम जानते हो ये कौन थे, तो हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा रसूलुल्लाह सल्लम अल्लाह और अल्लाह के रसूल बेहतर जानते, तो आपने फरमाया ये जिब्रील अलैहिस्सलाम थे, तुम लोगों को तालीम देने के लिए जो है यहाँ पर आए थे। ये तो अजीज़ान मोहतरम काबिल सत खदर नौजवानों ये भी एक अंदाज है, ज़िमनी तौर पर कह रहा हूँ, मेरा उनवान नहीं है, ये भी एक अंदाज है तालीम देने का, जैसा किसी को आप तालीम देना चाह रहे हैं उनसे राज गुफ्तगू अगर की जाए तो मामला उलझ जाता है, वो मुश्तइल हो जाते हैं। तो आप अपने एक साथी को सामने बिठा लेना, आप उन्हों सवाल करना आप जवाब देना, या आप सवाल करना उन्हों जवाब देना, उन्हों बैठे हुए सुनते जाते, हो सकता है वो सवाल जवाब से उनके दिल पर असर कर जाए और वो जो है मुवहिद बन जाए, मुशरिक से जो है पक्के जो है मुखलिस मुसलमान बन जाए, बिदतों को खुराफात को उनको छोड़ दे। तो बहरहाल ये जो है ये है। अब जनाब और आगे बढ़िए, एक कुरान के हवाले से आपके सामने एक हमारे इस्लाम की हकीकत इस्लाम की एक तस्वीर रख देता हूँ मैं, उसके बाद में और आगे बढ़ेंगे। देखिए अल्लाह ताला जो है कुरान में फरमाता है सूरह साफात में फलम्मा बलागा माया खाला या बुनैया इन्नी अरा फिल मना में अन्नी अजबहू का फंदुर माजा तरा,
इब्राहिम अलैहिस्सलाम का जिक्र हो रहा है। इस्माइल अलैहिस्सलाम जब बाप के साथ दौड़ने भागने के काबिल हो गए थे तो हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ख्वाब में देखे कि अल्लाह के हुक्म से अपने फर्जंदे अर्जुमन को ज़ुबा कर रहे हैं। तो उन्होंने वही कह रहे हैं, देखो बेटा मैं ख्वाब में देख रहा हूँ कि मैं अल्लाह के हुक्म से मैं तुमको ज़ुबा कर रहा हूँ, तो तुम्हारा क्या फंजुर माजा तरा, व्हाट इज़ योर ओपिनियन, व्हाट इज़ योर व्यू, व्हाट इज़ योर आइडिया, आपका ख्याल क्या है। यानी वो खुद तो ज़ुबा करने तैयार हो गए, यानी बिल्कुल खलूस से दिल से अल्लाह की मोहब्बत को अपने खल्ब पर बेटे की मोहब्बत पर गालिब रख के और ज़ुबा करने तैयार हो गए। लेकिन उससे पहले वो दरियाफ्त कर रहे हैं बेटे से और ये जानना चाहते हैं कि मेरा बेटा भी अल्लाह का फरमाबरदार बंदा है और अल्लाह के रास्ते में अल्लाह के हुक्म के तहत कुर्बान होना चाहता है या नहीं चाहता है। मैं जबकि उसके दुआ किया था उसके पैदा होने से पहले, रब्बी हबली मिनस सालेहीन, अल्लाह ताला मुझे एक ऐसा लड़का दे जो सालेहीन में, या मैं ऐसी औलाद दे जो सालेहीन में से हो। तो बेटे ने क्या जवाब दिया, अगर इंसानी फजीलत की कोई तारीख मुरतब की जाए तो ये बहुत ही जो है पहले मरहले पे ये बात आ सकती है, इस हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम का जवाब आ सकता है। बेटे बंदगी फरमाबरदारी इताअत गुजारी के बहरे ना पैदा किनार में गर्क होकर कहे कला याबती फल मातु मरु सत जिदुनी इंशाअल्लाह मिनस साबिरीन, अरे बजान आप कर गुजरिए जिसका आपको हुक्म हुआ है, कर गुजरिए इंशाअल्लाह अल्लाह चाहेगा तो आप मुझे सब्र करने वालों से पे पाएंगे। फलम्मा असलमा व तल्लहु लिल जबीन, बस बाप और बेटे दोनों मुसलमान हो गए, दोनों इस्लाम के सच्चे पैर हो गए। ये है देखिए हकीकत इस्लाम का एक्चुअल पिक्चर, ये जहन में रखिए। व्हाट इज इस्लाम, तो ये जो है अभी तकाज़ा मैं आपको बाद में बयान करूँगा, ये बातें कुछ तरतीब से मैं आपके सामने रखते चले आ रहा हूँ। तो ये है और फिर दोनों मुसलमान हो गए, फलम्मा असलमा व तल्लहु लिल जबीन, और बेटे को पेशानी के बल गिरा दिए ज़ुबा करने के लिए। वो ना दे ना हूँ अय्या इब्राहिम खत सद्दक तर रुया इन्ना कजाली का नज़िल मोहसिनिन, आवाज़ अल्लाह ताला ने दिया कि अरे इब्राहिम अलैहिस्सलाम आप अपने ख्वाब को सच्चा कर दिखाए, आप अपने बेटे को कुर्बान करने में ज़ुबा करने में बिल्कुल मुखलिस हैं, हम देख लिए मगर हम आपको आपके बेटे को बचा लिए, फरिश्ते के जरिए से एक जन्नत का एक दुम्बा रखवा दिए और दुम्बा ज़ुबा हो गया, बेटे जो है अलहदा हो गए। इन्ना कज़ालिक नज़्ज़िल मोहसिनिन, इस तरह से मोहसिनिन को हम जजा देते हैं, इनामात देते हैं, इकरामात देते हैं। बहरहाल ये जो है हमारे इस्लाम की जो है ये एक एक्चुअल पिक्चर है। अब आइए जनाब और आगे बढ़िए, इस्लाम क्या है जनाब, देखिए अज़ीज़ान मोहतरम पहले हमारा अकीद तौहीद है, अभी आप सुने ईमान के 6 अरकान हैं, अल्लाह पर ईमान, आखिरत पर ईमान, और हमारे फरिश्तों पर ईमान, अल्लाह के नाजिल करदा किताबों पर ईमान, तमाम अम्बिया पर ईमान, तकदीर के खैर व शर पर ईमान, व तौहीद, ये अकीदे तौहीद है, ये इस्लामी अकीदे सहिया है, ये इस्लामी अकीदे तौहीद है। ये अकीदे तौहीद क्या है ये भी समझिए, देखिए आप एक ये जो है आप लोग आप और हम जो है तैयार होने के लिए हम ये बातें कर रहे हैं, हमको खुद सही तौर पे तैयार होना समझना कि हम किस मज़हब के पैरों हैं, किस जो है दीन के अलम्बरदार हैं, समझे। तो हमारे हाँ मैं आपसे जो है अर्ज़ कर रहा था कि ये इस्लाम के जो है हम किस किस दीन के जो है हम अलम्बरदार हैं, तो वो क्या है यानी अकीदे तौहीद जो है एक निज़ाम ज़िंदगी है, इसको कोई बहुत सारे मुसलमानों की अक्सरियत नहीं समझिए, मैं ये नहीं कहता कि आप लोग इसको नहीं समझे ऐसा नहीं, मगर ये तो कहूँगा मैं कि दूसरे बहुत सारे मुसलमानों की भारी तादाद ऐसी है कि उसको अकीदे तौहीद एक निज़ाम ज़िंदगी है नहीं समझे। अब मैं आपके सामने अर्ज़ करता हूँ, आप खुद इत्तेफाक फरमाएंगे, आप खुद जो है इंशाअल्लाह ताला कन्विंस होंगे वो इस तरह से, लेकिन बहुत सारे मुसलमानों की तादाद ऐसी है नाम नहाद मुसलमान है ना, जर परस्त है, मादा परस्त है, दुनिया परस्त है, दूसरे मुसलमानों की एक कैटेगरी ऐसी है बिदात खुराफा शिरकिया अमाल फजूलियात के अंदर उलझे हुए हैं, उसी को दीन समझे हुए, वो क्या ये समझ सकते,
क्या समझते हैं वो, उनका एक ऐसा बुरा हाल है। अच्छा, उसके बाद में जो वाकई मुखलिस हैं, सही उल फिकर हैं, सही उल अकीदा हैं, वो भी जो है सही तौर पे, उसमें भी बड़ी भारी तादाद नहीं समझी है, बड़ी भारी तादाद नहीं समझ सकी है कि अकीदे तौहीद एक निज़ाम ज़िंदगी है, ये नहीं समझे। अकीदे तौहीद को क्या समझते बहुत सारे मुसलमान, मुसलमानों की भारी अक्सरियत, अल्लाह एक है, खुलूस से मानते, उसकी ज़ात और सिफात में किसी को शरीक करना नहीं है, ये बिल्कुल कहते, लेकिन बस इसी हद तक उनका अकीदा, इसी हद तक एक निज़ाम अकीदे तौहीद एक निज़ाम ज़िंदगी देता है, वो जो है समझने के सिलसिले में जो है खासिर हैं, या नावाकिफियत है, और या जाहिलियत है, या उनके सामने कुछ जो है पर्दे पड़े हुए हैं जिसको उठा हमको आपको हमको उठाना और बताना है। कैसा? देखिए, जब मैं आपके सामने दो हदीस रखता हूँ और एक कुरान की आयत रखता हूँ, पहले हदीस सुनिए। अबू दाऊद की हदीस है, क़ाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन अहब्बा लिल्लाह व अबग़ज़ा लिल्लाह व मना लिल्लाह व अता लिल्लाह व मना लिल्लाह फ़क़द इस्तकमल अल ईमान। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जिसने अल्लाह के लिए मोहब्बत किया, अल्लाह के लिए दुश्मनी किया, अल्लाह के लिए दिया, अल्लाह के लिए अपने हाथ को रोक लिया, फ़क़द इस्तकमल अल ईमान, उसने अपने ईमान की तकमील किया। अज़ीज़ाने मोहतरम, काबिले सदखदर नौजवानों, आप गौर से, आप खुद जो है इंसाफ के साथ जो है अपने ज़मीर पर हाथ रख के बोलिए, क्या हमारी मोहब्बतें, क्या हमारी दुश्मनियाँ, क्या हमारा देना, क्या हमारा नहीं देना अल्लाह के वास्ते है, या है तो कितनों का है, या कितने इसमें इसके कितने लोगों की ज़िंदगियाँ, सीरत और किरदार इस हदीस के मिज़दाक है। अजी जनाब, हमारे पूरे ताल्लुकात, मैं जो यहाँ पर आया हूँ अल्लाह के वास्ते आया हूँ, आप मेरे सामने तशरीफ फरमाए, रौनक फरमाए अल्लाह के वास्ते, अब यहाँ से उठकर हम जाएंगे अल्लाह के वास्ते, पूरी ज़िंदगी अल्लाह के लिए है, कोई ज़िंदगी का कोई हिस्सा, कोई ज़िंदगी का कोई वक्त, या दिन के जो 24 घंटे होते हैं उसमें से घंटा, दो घंटे, आधा घंटा जो है इबादत से खारिज नहीं है, अल्लाह की बंदगी से खारिज नहीं है, ये बात याद रखिए। और देना लेना, मोहब्बतें, दुश्मनियाँ सब अल्लाह के लिए, नफ्स के लिए नहीं, हमारे अपनी ख्वाहिशात के मुताबिक नहीं, और दुनिया के मफादात के पेश नज़र नहीं, बल्कि या दूसरों की खातिर नहीं, अल्लाह के लिए। देखिए जो कैसा ताल्लुक़ है, फ़क़द इस्तकमल ईमान, उसने अपने ईमान की तकमील किया, यह है इस्लाम जनाब, यह है ईमान। अब कहाँ है जनाब? अरे अब किसी से मोहब्बत, हमारे से बड़े पुराने कदीम ताल्लुकात हैं इनके, अरे हम जो है बीमार पड़े तो इन्हों आते, हम इन्हों भी बीमार पड़े तो हम जाते, जाना ज़रूरी है भाई, अल्लाह की खुशनुदी कहाँ पेश नज़र है। देखिए जे अकीदे तौहीद, हमारे अजीज़ान मोहतरम, हमारे अजीज अकीदे तौहीद क्या है, एक मरकज़ और महवर है, और उसके मरकज़ और उसके इर्द गिर्द तमाम जो है आमाल गर्दिश करते रहते हैं, वही बस आप खुल इन, और एक आयत भी सुनिए, और एक आयत भी सुनिए, खुल इन सलाती व नुसकी व माहियाया व माती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप कह दीजिए मेरी नमाज, मेरी जो है कुर्बानियाँ, और मेरा जीना, मेरा मरना सब अल्लाह के लिए है जो तमाम जहानों का रब है। देखिए मरकज़ और महवर है जी हमारा जीना मरना, हमारे कुर्बानियाँ, हमारी रियाजतें, इबादतें, हमारी नमा और जो है दूसरा इशार कुर्बानी सब अल्लाह के लिए है। एक और एक वाज़े आयत के तौर पर मैं आपको एक वाज़े आयत आपके सामने रखता हूँ, जिसके ज़रिए से आपको पूरा मालूम हो जाएगा। हर एक याद रख लीजिए, हर नेक अमल तौहीद के अकीदे से मरबूत है। अगर आप नमाज़ पढ़ रहे हैं, अभी नमाज़ पढ़े ईशा की, और अगर ये अल्लाह के खुशनुदी की खातिर, अल्लाह के हुक्म के तहत है, और नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी हुक्म है, उसके तहत आप नहीं पढ़ रहे, एक रूटीन वे में पढ़ रहे हैं नमाज, नमाज गारत हो जाती, अपना पहले से ही अपना अकीदा ऐसा रखना, ये एहसास आते रहना जहन में, दिलो दिमाग में हमारे। देखिए देख, एक मुकाम है, सूरह इब्राहिम की आयत है, अलम तरा कैफा ज़रबल्लाहु मसलन कलिमतन तय्यबतिन का शजरतिन तय्यबतिन असलुहा साबितुन फरहुहा फिस्समा तूती उकुला कुल्ला हिनिम बिइज़्नी रब्बिहा यज़रिबुल्लाहु अल-अम्थाल लिन्नासि लअल्लहुम यतज़क्करून। देखिए अल्लाह क्या फरमाता, आए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप जो है देखे कलमे तय्यबा की मिसाल एक बेहतरीन उम्दा शजरे तैयबा, बेहतरीन दरख्त की मिसाल है कि जैसी है,
जिसकी जड़ें हमारे हमारे ज़मीन में मजबूती के साथ जमी हुई है, पैवस्त हैं, और उसकी शाखें अल्लाह के हुक्म से ऊपर जो है आसमान को छू रही हैं, और वो दरख्त अल्लाह के हुक्म से हर आन जो है मीठे रसीले फल दे रहा है, शिगिफ्ता, शादाब, हसीन, जमील, दिल नवाज, नज़र नवाज, जान नवाज फूल उसको लगे हुए हैं, उसका घना साया है, यानि उससे जो है परिंदे भी इस्तेफादा कर रहे हैं, मवेशी भी उसके नीचे आके खड़े रह रहे हैं, और इस शजरे सायेदार के नीचे जो है हजरत इंसान भी, मुसाफिरीन भी खड़े रह रहे हैं, उसके मीठे रसीले फल खा रहे हैं। मगर कैसा है, पूरी जिंदगी का एक मामला मरबूत है, देखिए इंटरकनेक्टेड है, मुंजबित है, जड़ों से शाखों का ताल्लुक है। अगर जड़ें अगर जो है कटे जा रहे हैं, सूखे जा रहे हैं, तो शाखें जो है कुमलाए जाएंगे, खत्म हो जाएंगे, दरख्त सरसा वो शादाब नहीं होगा। जड़े क्या है, अकीदे तौहीद है, और ऊपर शाखें जो फैले हुए हैं आसमान की बुलंदियों को जो छू रहे हैं, वो हुस्ने अमल है, हुस्ने सीरत है, हुस्ने अखलाक है, आमाले सालेहा है, सदकात खैरात है, अल्लाह के रास्ते में जो है खिदमत दीन इस्लाम के खिदमत आलिया बजा लाना है। कलमे तैयबा की बुनियाद पर देखिए, जब इस्लाम क्या है समझिए, कलमे तैयबा की बुनियाद पर जो अपनी जिंदगी की तामीर और तश्कील करता है, वो खुद जो है खैर बरकत से मुतमत्ते होते रहता है, सारे माशरे को मुतमत्ते करते रहता है। परिंदे भी इस्तेफादा करते हैं, और मवेशी भी इस्तेफादा करते हैं, दूसरे इंसान भी उससे इस्तेफादा करते हैं। इसलिए जो है हमारे पानी की पिचकारियां जो है पत्तों पे नहीं मारना है, जड़ों पे मारना, और अकीदे तौहीद की इसलाह करना, अकीदे तौहीद हमारा सही होना मरबूत है। देखिए शाखें, अगर उस शाखों से जड़ें सब मिली भी रहती हैं, शाखें और जड़ें मिली भी रहती हैं, अगर जड़ों को पानी नहीं मिला तो पूरा दरख्त सूख जाता, हरा भरा दरख्त जो है सूख जाता, तबाह हो बर्बाद हो जाता। लेकिन हकीकत में वो ईमान वाला है वो शख्स, तो उसकी ज़िंदगी ऐसी बरकत होती है कि खुद रहमतों और बरकतों से मुतमत्ते होते रहता है, सारे इंसानों को दूसरों के लिए भी वो खैर और रहमत और बरकत का बायस होता है। ये देखिए ये है इस्लाम। तो एक अमल का ताल्लुक अकीदे तौहीद से है, हमारे ईमान से है। अगर इस हम अल्लाह की खुशनुदी की खातिर मरकज़ महवर तौहीद के इर्द गिर्द हम अपने आमाल को जो बजा लाते रहेंगे और उससे मुनहरिफ नहीं होंगे, तो यकीनन हमारा हर अमल इबादत है और तौहीद के तहत है, और अल्लाह के पास मकबूल होगा, उसका अजर व सवाब होगा। वरना अरे भाई उन्होंने भी हमारे साथ अच्छा सलूक करे थे, एहसान करे थे, हम भी कर देंगे, अरे रिश्तेदारी है भाई जाओ उनके साथ जैसा कर दो, ऐसा नहीं, सब अल्लाह के वास्ते। एक शौहर अपने बीवी के साथ एहसान कर रहा है ये समझ के करना, अल्लाह तू मुझे जिम्मेदार गर्दाना है तेरी खुशनुदी की खातिर, और रसूल अल्लाह के भी अहकाम हैं, आपका भी उसमें सुना है, उसके तहत मैं कर रहा हूँ, आप कोई उसके बदले के जो है तालिब नहीं होना, एहसान के तालिब नहीं होना, और बीवी भी शौहर की इताअत गुजारी कर रही है, तो यही समझ के करना कि भाई मैं पाबंद हूँ, मैं जिम्मेदार हूँ कि मैं उनके हुकूक को जो है उनके अहकाम को उनकी इताअत करूँ, उनके अहकाम को बचा लाऊँ जो शरीयत के आयन मुताबिक हैं, तो और अल्लाह की खुशनीदी मेरे पेश नज़र है, तो हमारी तमाम ज़िंदगी सरापा इबादत हो जाती है। यह है देखिए जनाब, बहुत सारे चीज़ों में हम अल्लाह की खुशनुदी को मलहूज ही नहीं रखते, उसके जो है अहकाम की फरमाबरदारी को पेश नज़र ही नहीं रखते, तो बहरहाल जो है इस तरह से क्या है एक जिंदगी। तो बहरहाल अब और आगे बढ़िए, देखिए जनाब इसी अकीदे तहिया पर, इसी अकीदे तौहीद पर जो निज़ाम ज़िंदगी तश्कील पाता है वो क्या है, एक मुकम्मल निज़ाम जो है मईशत है, मुकम्मल निज़ाम माशरत है, मुकम्मल निज़ाम अखलाकियात है, मुकम्मल निज़ाम मामलात है, मुकम्मल निज़ाम सियासियात है, मुकम्मल निज़ाम तहजीब व तमद्दुन है, तमाम कोई गोशा कोई शोबा ऐसा नहीं है। जब रसूलुल्लाह सल्लम जो है मदीने मुनव्वरा में थे, तो आप जो इस्लामिक स्टेट इस्लामिक ममलिकत को जब कायम करें, तो आप एक इस्लामी निज़ाम सियासियात को नाफिज करें, और वहाँ इस्लाम मस्जिद नबवी में भी था
और बाजारों में भी था और हमारे घरों की चारदीवारी में भी था, हुकूमत के ऐवानों में भी था और निकाह और हमारे तलाक खुला के मसाइल में भी इस्लामी अहकामात पेश नज़र रहते थे। तो इस तरह है, लेकिन अब क्या हो गया, देखिए एक तल्ख हकीकत बयान करते हुए आगे बढ़ता हूँ मैं, वो ये है कि हम अल्लाह के हिस्से में सिर्फ सिजदे और जो है रुकू आए हैं मस्जिद के अंदर, बाकी पूरा निज़ाम ज़िंदगी हमारे अपने ख्वाहिशात के मुताबिक है, मनचाही ज़िंदगी गुजार रहे हैं, रबचाही ज़िंदगी थोड़ी देर के लिए बस मस्जिद में आके रुकू और सुजूद कुछ बजा ला रहे हैं, इतना ही होगा। पूरा निज़ाम मईशत, निज़ाम माशरत और हमारी तहजीब तमद्दुन, हमारी सकाफत, हमारा कल्चर, हमारी सिविलाइजेशन तमाम जो बातिल के नज़र होके रह गए, तागुत के नज़र होके रह गए और मगरिब की नकल जो है उसमें हो रही है मगरबी ममालिक की, यह हो गया है। ऐसा नहीं है, इस्लाम एक मुकम्मल ज़ाब्ते हयात है। और एक बात याद रखिए, इस्लाम एक तहरीक भी है, इस्लाम एक मूवमेंट है, मॉन्यूमेंट नहीं है, ये हिस्टोरिकल बिल्डिंग है देखते हुए बैठे रहे, मूवमेंट है, तहरीक है, इसको नोबल मिशन को लेकर आगे बढ़ना है, दावत इल्लाह का फ़र्ज़ जलील अदा करना है, नेकी का हुक्म करना है, बुराइयों से रोकना है। हमारा इस्लाम सिर्फ हमारी इनफरादी नमाज़ों, इनफरादी ज़कात, इनफरादी हज, इनफरादी रोज़ों और दीगर जो है इबादत पर ख़त्म नहीं होता, बल्कि ये तो हमारे इनफरादी सरगर्मियाँ रहेंगे, इसके अलावा आगे बढ़कर हम दावत इल्लाह का काम भी करना है। अगर दावत इल्लाह का काम आप नहीं कर रहे हैं तो आप याद रखिए आपकी हमारी मग़फ़िरत नहीं होंगी। क्यों, मैं आपके सामने कुरान की आयत रखता हूँ, देखिए सुनिए कुरान जो भी बात मैं कह रहा हूँ अल्लाह के करम के सारे। अल्लाह ताला फरमाता सूरह हुद में, فلولا كان من القرون من قبلكم اولو بقية ينهون عن الفساد في الارض الا قليلا ممن انجينا منهم واتبع الذين ظلموا ما اترفوا فيه وكانوا مجرمين وما كان ربك ليهلك القرى بظلم واهلها مسلمون। اي نبي صلى الله عليه وسلم पिछले जो जमाने गुजरे, जो दौर गुजरे, पिछले जो पीरियड गुजरे, ऐसा क्यों नहीं हुआ कि लोग घरों से बाहर निकलते और फितने और फसाद को जो ज़मीन पर रुनुमा है उसको रफाव दफा करते, ऐसे लोग निकले तो बहुत ही कम निकले, खलीलम मिम्मन अंजैना मिनहुम, उन्हीं को हम नजात दिए। देखिए नजात उनके लिए है जो इस्लाही काम कर रहे हैं, और जितने मुसलमान अपने इनफरादी नेकियों पे मस्त हैं उनकी मग़फ़िरत ही नहीं होंगी, क्योंकि कुरान कह रहा है। हम आगे सुनिए, रहे वो लोग जिनको हम दौलत और सर्वत से नवाजे थे तो वो तो मुजरिम बन गए, वो कानून मुजरिमिन, मुजरिमिन बन गए, पैसा लत्ता मिल गया बस, दुनिया की आयशो इशरत में जो है मशगूल और मसरूफ हो गए, आखिरत को फरामोश कर दिए, अल्लाह को भुला दिए। और अल्लाह ताला फरमाता है वमा काना रब्बुका लियुहलिकल खुरा बिज़ुल्मि वअहलुहा मुस्लिहून। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपका परवरदिगार ऐसा नहीं है खामोखा के बस्तियों को सैलाब के जरिए से, तूफान के जरिए से, आंधियों के जरिए से, जलजलों के जरिए से या आपस में लड़ा कर जो है तबाह बर्बाद कर दे, ऐसा नहीं। जबकि वो लोग इस वमा काना रब्बुका लियुहलिकल खुरा बिज़ुल्मि वअहलुहा मुस्लिहून, जबकि बस्ती के लोग इस्लाह का काम कर रहे हो, साले होने पर मारा मुस्लिहून पर मारा अल्लाह ताला, कुरान उठा के अभी भी देख लीजिए आप मुस्लिहून। तो हमारी इस्लाही जद्दोजहद ये जारी रहना चाहिए। हम एक अजीम इस्लाम क्या है, एक अजीम आलमगीर इस्लाही तहरीक है जिसके हम एक अदना खादिम हैं, एज ए अदना खादिम, एज ए हम्बुल सर्वेंट वी शुड कंट्रीब्यूट अवर जो है अवर सर्विसेज, हमारे हिस्से खिदमत अदा करते रहना चाहिए, वरना हमारी मग़फ़िरत क्यों। अल्लाह और एक जो कई जगह फरमाया है, एक और एक मुकाम भी आपके सामने रखता हूँ, वत्तकू फितनतल्ला तुसीबन्नल्लज़ीना ज़लमू मिनकुम खासा, डरो उस फितने से जो गुनाहगारों की हद तक महदूद नहीं रहेगा, उसकी लपेट में वो नेकोकार आ जाएंगे जो अपने इनफरादी नेकियों पर बस किए हुए थे, नेकी का हुक्म नहीं करते थे, दावत इल्लाह का काम नहीं करते थे, इस्लाही जद्दोजहद नहीं करते थे। जनाब ये है, इसको मैं और आगे ज़रा और वजाहत करूँगा, अभी ये तमाम मेरे तमीदी कलमाती चल रहे हैं, ये
खैर मैं एक ज़्यादा नहीं, एक घंटे के अंदर तो ख़त्म कर दूंगा आपका, मैं ज़्यादा वक्त नहीं लूंगा। तो बहरहाल देखिए यह है अल्लाह ताला फरमाता, डरो इस फितने से जो मखसूस तौर पर गुनाहगारों की हद तक नहीं रहेगा, गुनाहगार ही उस लपेट में नहीं आएंगे, वो लोग भी आ जाएंगे जो साहिल पे खड़े हुए गिरदाब में फंसे हुए जो जो लोग डूब रहे हैं उनका तमाशा देख रहे हैं, मुस्कुरा रहे हैं, कोई जद्दोजहद नहीं कर रहे हैं, इस्लाह का काम नहीं कर रहे हैं। जनाब दावत इल्लाह का काम करना ज़रूरी है। इसलिए देखिए कुरान मजीद के अंदर एक जगह क्या है मालूम, सूरह हामिम सिद्धा में एक साथ बयान किया गया, मक्की सूरत है और वो भी इंतहाई होलनाक सूरत हाल थी, धमाकू सूरत हाल थी। काफिरों के सामने इस्लाम का ईमान का इकरार करना ऐसा था कि उनको इस बात के लिए पुकारा जाए, अरे दरिंदो आओ हम पर हमलावर हो जाओ, हमको लोचो फाड़ खा जाओ, ऐसी बात थी। वैसे आलम में अल्लाह हुक्म दे रहा, अरे लोगों कहो, अल्लाह ताला फरमाता है इन्नल लजीना खालू रब्बना अल्लाह सुम्म इस्तखामु ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइकतु वला तखाफु वला तहज़नु वबशिरु बिल जन्नति अल्लती कुंतुम तुअदून। अरे जिन लोगों ने कहा कि हमारा परवरदिगार अल्लाह ताला है, फिर उस पर जम गए, उन पे फरिश्ते नाजिल होते हैं और कहते हैं कि अरे खौफ मत करो, रन मत करो, बल्कि उस जन्नत की खुशी मनाओ जिसका तुमसे वायदा किया जाता रहा है। फिर अल्लाह फरमाता है आए मुसलमान, ये बड़ी बुनियादी बात है कि इस्लाम का ईमान का इकरार करना और उस पर साबित कदम हो जाना, जैसा अल्लाह के रसूल ने कुल आमंतु बिल्लाहि सुमस्तकीम मुस्लिम की हदीस है, कहो कि मैं अल्लाह पर ईमान लाया, जम जाओ उसके ऊपर, फिर बाद में जो है कमजोरी का मुजाहरा नहीं करना, सख्ती के साथ जम जाना, तो जम जाओ। तो अल्लाह ताला इसी पर इक्तफा करने के लिए नहीं फरमाना, आए मुसलमानों एक स्टेप आगे बढ़ो, وَمَنْ أَحْسَنُ خَلَمْ مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ, के उस शख्स की बात से बेहतर बात किसकी होती है जो अल्लाह के बंदों को अल्लाह की तरफ बुला रहा हो और खुद भी अल्लाह के नाजिल करदा तालीमात का अमली नमूना बना हुआ हो और कह रहा हो अरे मैं तो अल्लाह के फरमा बरदारों में से हूँ, ये मेरे लिए सरमाए इज्जत है, सरमाए इफ्तिखार है, समझा, सरमाए जो है सादत है, ये कहना, अरे हम कुरान हदीस पर चलने वाले हैं, हम असल सरचश्मे हिदायत से सैराब हो रहे हैं, दूसरों को भी इससे सैराब करना चाहते हैं, खुदगर्जी नहीं होना, खुद जन्नती बनने की फिक्र करेंगे, दूसरों को के बारे में ये ख्याल करेंगे कि अरे जलने दो ये लोगों को, ये जो है ये नाफरमानों को, ये सरकशों को, ये बागियों को, तो आप भी जो है दोज़ख में जाएंगे। अल्लाह फरमा रहा है आगे बढ़ो एक स्टेप और दावत इल्लाह का फर्ज जलील अदा करो और आसमान के नीचे अल्लाह की जमीन पर ये बेहतरीन काम है। ये वल्ला वल्लाहु यदु इला दारिस सलाम व यहदी मन यशाउ इला सिराति मुस्तकीम, सूरह यूनुस में अल्लाह फरमाता अल्लाह खुद जो है दारुस सलाम की तरफ लोगों को बुलाता है, दारुस सलाम की तरफ बुलाता और हिदायत देता है जिनको जिसको वो चाहता है। अल्लाह दावत दे रहा है, कैसा दावत दे रहा है जनाब, कैसा दावत दे रहा है अल्लाह, कैसा दावत, ये किताब के जरिए से दावत दे रहा है और कायनात के अंदर अल्लाह की निशानियां हैं, कैसा निशानियां हैं, ये कुरान की बात है। इन्ना फी खल्क़िस समावाति वल अर्ज़ वख्तिलाफिल लैल वन नहारी लायातिल लिउलिल अलबाब, बेशक जमीन और आसमान के पैदा किए जाने में रात और दिन के इख्तलाफ में जो है अक्लमंदों के लिए समझदारों के लिए निशानियां हैं। الذين يذكرون الله قياما وقعودا على جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والارض, और वह अकलमंद लोग, दानिशमंद लोग, समझदार लोग क्या करते हैं, खड़े हुए, बैठे हुए, लेटे हुए अल्लाह को याद करते हैं, और न सिर्फ याद करते हैं इस तरह से बैठे हुए, खड़े हुए, लेटे हुए, बल्कि वो तफक्करुन फी खल्क़िस समावाती वल अर्ज़, आसमान और ज़मीन पर तफक्कुर करते हैं, अरे क्या निज़ाम परवरिश है, क्या अल्लाह का मुकर्रर करदा निज़ाम रहमत है, अल्लाह रात ला रहा है, हमको मीठी नींद सुला रहा है और दिन तमाम की थकन को दूर फरमा रहा है, फिर दिन ला रहा है कि हम सरगर्म हो जाएँ, हलाल और तैयब रोज़ी कमाएँ, अरे मौसम बदल रहे हैं, बारिश बरस रही है और हमारे हवाएं चल रहे हैं, हम सांसें ले रहे हैं, जिंदा है, परमेश्वर परदाग के पूरे इंतजाम कर दिया, अल्लाह फरमा दिया पूरी कायनात तुम्हारी, तुम मेरे हो जाओ, लेकिन इंसान अल्लाह का नहीं हो रहा, पूरे कायनात के तरफ चीज़ों के पीछे, दुनिया के पीछे भाग रहा है मगर अल्लाह का नहीं हो रहा है। ज़िमनी तौर पर एक बात कह रहा हूँ, देखिए इस्लाम ये है कि हम अल्लाह के हो जाना, पूरी कायनात हमारी है,
समझा ने ये तो बहरहाल अजीजा ने मोहतरम हमारे ये अल्लाह के और अल्लाह के वो नेक बंदे समझदार बंदे क्या करे रब्बना मा खलकता हाजा बातिला अल्लाह ताला ये तमाम चीज़ों को तू बेकार नहीं पैदा किया हमको आजमा रहा है वी आर बीइंग एग्जामिन्ड ऑन दिस अर्थ इस जमीन पर हम जो आजमाए जा रहे हैं और हमको तेरे पास आना है और हिसाब किताब देना है सुभाना का फकीन आजा बनना तू बेकार काम करने वाला नहीं है और हम जब तेरे पास आएंगे क़यामत के रोज तेरे सामने खड़ेंगे उस वक्त जहन्नुम की आग से हमको बचा ले ये बात है जनाब। तो अब देखिए जनाब एक और एक बात आपके सामने जिक्र करते हुए ख़त्म करूँगा मैं वो ये आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आखिरी किताब कुरान मजीद। अब इसके बाद कोई नबी आने वाले नहीं और कोई नबी आने वाला नहीं कोई किताब नाजिल होने वाली नहीं कोई वही आने वाली नहीं। अब एक सवाल पैदा होता मैं आपसे सवाल कर रहा हूं कि फिर ये अल्लाह के दीन की दावत का की जिम्मेदारी दावत देने की जिम्मेदारी किस पर आयद होती है क्योंकि अल्लाह ताला नबी को तो नबूवत को तो ख़त्म कर दिया अब कोई नबी नहीं आएंगे आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लम मगर नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारी इंसानियत के लिए आए। तो अजीज़ाने मोहतरम अब ये फिक्र लेके उठिए अजीज़ नौजवानों जिनको जवानियाँ हासिल हैं वो अपनी जवानियों की कदर कीजिए। यह हदीस भी सुना ही देता हूँ देखिए यह हदीस भी जो है एक निज़ाम ज़िंदगी जो है बतलाती है कि इस्लाम एक निज़ाम ज़िंदगी है कि जामे तिर्मिज़ी की रिवायत है क़ियामत के दिन जब तक के पांच सवाल के जवाब नहीं दिए जाएंगे किसी को छूट नसीब नहीं होंगी। पहला सवाल होगा पूरी उम्र कैसा गुजारे हाउ डिड यू स्पेंड योर इंटायर लाइफ होल लाइफ पूरी ज़िंदगी कैसा गुजारे ये सवाल होगा। मगर हालांकि पूरी ज़िंदगी के बारे में सवाल हो गया है फिर दूसरा सवाल होगा जवानी की उम्र को किस तरह गुजारे हाउ डिड यू स्पेंड योर प्राइम ऑफ लाइफ योर यंग हुड या जवानी को कैसा करे जबकि जवानी में इंसान बहुत ताकतवर होता है और बहुत मेहनत मशक्क़त कर सकता है बड़े बड़े काम कर सकता है बड़े बड़े इनकलाबात ला सकता है और दुनिया में जितने भी बड़े बड़े इनकलाबात आए हैं चाहे अच्छे हों या ख़राब हों मकासिद के तहत हों जो भी आए उनको नौजवानी लेकर आए क्योंकि नौजवानों की ताकत कुव्वत तवानाई तंदरुस्ती के इनकलाबात मरहून मिन्नत रहे हैं। आप जो जो जवानी के पीरियड से गुजर रहे हैं अपनी जवानियों को अच्छे रखिए और जो है कुछ अल्लाह ताला बीमारियों से बचाए कुछ बीमारियों का कोई आरज़े लाहक हो रहा है फौरी इलाज कीजिए उसको रफा दफा कीजिए और अपनी तवानियों तंदरुस्तियों को अल्लाह के दीन की खिदमत बजा लाने के लिए इस्तेमाल कीजिए। तो यह है तीसरा सवाल होगा रोजी कैसा कमाए हाउ डिड यू अर्न योर लिवलीहुड कैसा रोजी कमाए हलाल हराम अच्छा जनाब हलालीज कमाए हाउ डिड यू स्पेंड डेट पर्टिकुलर लिवलीहुड वो कमाई हुई रोजी को कैसा खर्च करे इनल मुबज़िरीन कानू इख्वान शयातीन क्या हमारे पैसों को भेजा उड़ाने वाले शैतानों के भाई हैं शैतानों के भाई बन गए क्या करे फजूल खर्चियाँ कर दिए गैर इस्लामी रसूमात को बुत बना के उसके पर दौलत को नज़र कर दिए और ख्वाहिशात फैशन परस्ती नाम नेहात फजूलियात में जो है पैसा लुटा दिए सवाल होगा। पांचवा सवाल होगा कुरान हदीस के बारे में जो इल्म था कितना अमल करे। तो बहरहाल अजीज़ा ने मोहतरम मैं आपसे यही अर्ज कर रहा था कि इस बात की शहादत देना है अल्लाह मैं हदीस आपको सुनाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए इस्लाम यह है कि तुम इस बात की शहादत दो कि अल्लाह के सिवा कोई इलाह नहीं है क्या कुरान की यह आयत आपके सामने नहीं है वो कज़ाली का जानना कुम उम्मतम वसतल्ली तकुनु शुहदा अलन्नास व यकुनर रसूल अलैकुम शहीदा अरे मुसलमानों हम तुमको एक फजीलत वाली और बाइतदाल उम्मत बना है ताकि तमाम दुनिया वालों के सामने तुम हक के गवाह बनो हक की शहादत दो हक की गवाही दो और तुम्हारे लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गवाही दे चुके हैं। देखिए जनाब ये शहादत ये है खाली शहादत देना हाँ अल्लाह एक है कहाँ अमल से कौल से फेल से तकरीर से तहरीर से अपने तर्ज अमल से कहाँ गवाही दे रहे हैं मुसलमान। तो बहरहाल अजीजाने मोहतरम देखिए कि ये पांचवा पहलू ये है कि हम सारी आलम इंसानियत के सामने इस्लाम को पेश करें क्योंकि अल्लाह ताला हमको मुंतखब फरमा लिया है नबुवत के
कि मिशन की बदावरी के लिए अल्लाह ताला फरमाता वजाहिदु फिल्लाही हक्का जिहादी, ऐ अहले ईमान अल्लाह के रास्ते में स्ट्रगल करो, स्ट्रगल हार्ड इन दी वे ऑफ अल्लाह, हुवज तवाकुम यू हैव बीन सेलेक्टेड, आपको चुन लिया गया है। वमा जाला अलैकुम फिद्दीन मिन हरज, और दीन में कोई आपके लिए तंगी नहीं रखी गई, यह है जना। अब हमको ये काम करना है, ये काम करने में मुस्लिम ममलकतें बहुत कुछ नाकाम हो रहे हैं, अपने मुस्लिम हुक्मरान क्या है अल्लाह ताला हुक्मरान बना दिया मगर ऐशो इशरत में है, इस्लाम की दावत और तबलीग का मिशन हाथ में लिए हुए नहीं है, बहुत कम लोग ममालिक है जो हक इसका जो है अदा कर रहे हैं, तो ये बात है। मगर अब हमको तो अपनी जवाबदेही करना है इनफरादी तौर पर, इज्तमाही तौर पर, इसमें जो है आप मसरूफ़ हो जाइए, मशगूल हो जाइए, दावती रोल जो है अपना जो है क्या है उसको अदा कीजिए, खुद दीन पर कायम रहिए, लोगों को अल्लाह के दीन की तरफ बुलाइए। इसलिए अल्लाह ताला मुअज़्ज़ज़ और मोहतरम लखब से हमको नवाजा है, और कुरान में अल्लाह हमको जो है फरमाता है कुंतुम खैरा उम्मतिन उख़रिजत नाफ तामरूना बिल मारूफ ही व तनहाउना अनिल मुनकर व तुमेनूना मिल्ला, अरे मुसलमानों तुम बेहतरीन लोग हो, उख़रिजत नाफ तमाम लोगों के लिए, तमाम हिंदुओं सिख ईसाई यहूदी तमाम लोगों के लिए जो है तुम निकाले गए हैं, सारी दुनिया वालों के लिए निकाले गए हैं, और तुम्हारा काम क्या है नेकी का हुक्म करना, बुराई उससे रुकना, अल्लाह पर ईमान। अल्लाह ताला ऐसे मुअज्जज और मोहतरम लखब से नवाजा है जिसके नतीजे में हम पर बड़ी भारी जिम्मेदारियां आयद होती हैं। अब आ जाइए जनाब, खत्म हो रहा है, अब बहुत कुछ मैं कह सकता हूं, इसलिए आप जो है आप बेदार हो जाइए, और आखिरी अल्लाह का पैगाम कुरान मजीद हमारे पास है, वी आर इन पोजिशन ऑफ द यूनिवर्सल मैसेज ऑफ मर्सी सेंड डाउन बाय अल्लाह थ्रू प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के नबी मोहम्मद सल्लम के जरिए से हमको जो ये दिया है अल्लाह ताला पैगाम रहमत, इसके ये हमारे पास है, और दुनिया गुलशन इंसानियत मुरझाया हुआ कुमलाया हुआ है, और उसको वही इलाही की बारिश की ज़रूरत है, वही इलाही की बारिश आप और हम बरसा सकते हैं, आपके पास वही इलाही है, ये अल्लाह की किताब है, रसूलुल्लाह सल्लम की ज़िंदगी है, आगे बढ़कर कहे, और तमाम दुनिया मुंतज़र है, क्योंकि बातिल निज़ाम है ज़िंदगी से जो है यहूद और नसारा आजीज आ गए हैं, और लोग इस्लाम कबूल करते जा रहे हैं, खुद हिंदुस्तान के अंदर लोग इस्लाम कबूल कर रहे हैं, और इस्लाम कबूल करने के नतीजे ही में एक अंदेशों में मुब्तला होकर ये हमारे गैर मुस्लिम भाइयों ने जो है क्या करें मुर्तिद बनाने फितने इर्तदाद को पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि तेज़ी से लोग इस्लाम आपको कुछ बातें मालूम नहीं हो रही हैं कौन कबूल कर रहा है, मगर अल्लाह का दीन फैल रहा, मगर व्हाट इज़ अवर कंट्रीब्यूशन, हमारा हिस्से खिदमत क्या है, ये है जनाब ये पांच पहलू के जो वसी तकाजे हैं जो पूरे करने वाले हैं उनके बारे में अल्लाह फरमाता उलाई का लजीना सदकु, यही लोग सच्चे हैं बाकी के झूठे, ये याद रख लो, वो उलाई का हुमुल मुत्तकुन, यही लोग परहेज़गार मुत्तकी है बाकी मुत्तकी नहीं है, समझे ना, वो नाम ने हाथ कुछ इबादतें कर ले रहे होंगे इनफरादी तौर पे उसमें मस्त होंगे, मैं भी बड़ा नेक हूँ, मैं कोई अल्लाह के मैं कोई नजरों नहीं आदा नहीं करता, मैं खबरों को नहीं जाता, मैं फला, अरे अल्लाह की ज़मीन पर फसाद रनुमा है उसको रफादा करने के लिए क्या कोशिशें कर रहे हैं हम, क्या आपकी सही है बलीग है, क्या आपकी मेहनतें मशक्क़तें हैं, किस तरह आप नेकी का हुक्म कर रहे हैं बुराइयों से रुक रहे हैं, देखिए ये इनाम है उलाई का लदीना सदकु, यही सच्चे हैं, और ये उलाई का हुम मुत्तकुन, यही परहेजगार हैं, इसलिए इकबाल ने भी यही कहा कि उठ के बज़्मे जहाँ का और ये अंदाज है, मशरिक और मगरिब में तेरे दौर का आला, बेखबर तू जौहरे आईने अय्याम है, तू ज़माने में खुदा का आखिरी पैगाम है, अरे आप आखिरी पैगाम लिए हुए हैं और अब कोई नबी आने वाला नहीं है, नबी के की भारी जिम्मेदारियों को अंजाम देना पूरी उम्मत का काम है, और उलमा जो है नबी के जो है वारिस हैं, अंबिया के वारिस उलमा इकराम खुसूसन, और तमाम लोग जिस कदर व मुस्तती हैं वो रोल अदा करिए, यही इस्लाम है, इसी इस्लाम पर हमको इस इस्लाम से हमारी किस्मतें वाबस्ता हैं, हमारे पास दुनिया में की कोई चीज़ नहीं है, इस्लाम है तो हमारे पास सब कुछ है, अगर हमारे पास जो है दुनिया सब कुछ है इस्लाम नहीं है तो हमारे पास कुछ भी नहीं है, इस हमसे बढ़कर बदबख्त महरूमुल किस्मत कोई नहीं है,
आइए ऐ अजीज़ाने मिल्लत इस्लामिया, ऐ अजीज़ नमाज नौजवानों, कमर बस्ता हो जाओ और इनफरादी और इज्तमाही तौर पर फर्जी नोबल काज़ ऑफ इस्लाम अपने खिदमत बजा लाइए। उन्हीं के लिए जो है बशारत है। अल्लाह ताला फरमाता वस्सलामु अला मन तबल खुदा, सूरह ताहा की आयत है। सलामती है उन लोगों के लिए जो इस्लामी तालीमात को अपना कर हिदायत की रास्ता चलते हैं। अल्लाह ताला जो है से दुआ है कि अल्लाह ताला हमको जो है दीन का फहम दे और मुसलमान होने के नतीजे में जो भारी जिम्मेदारियां हम पर आयद होती हैं उसका हम एहसास करने वाले हो जाएं, उसको बजा लाने वाले हो जाएं। रब्बना आतीना फिद दुनिया हसनतों फिल आखिरती हसनतों खिनाजा बना, रब्बी जिदनी इल्मा, रब्बी शराहली सदरी व यस्सिरली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी व यफ़क़हू क़ौली, रब्बना ला तजअलना फितनतन लिल्लज़ीना कफरू वाग़फिर लना ربنا انك انت العزيز الحكيم، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك الرحمة انك انت الوهاب، ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة عين واجعلنا للمتقين اماما، ربنا تقبل دعاء انك ربي لسميع الدعاء، سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.